एक आर्मी का बच्चा ट्रेन से चीकू खाते हुए सफर कर रहा था। तभी बच्चे के हाथ से चीकू फिसलकर नीचे जमीन पर गिर जाता है। कुछ समय बाद वहां बारिश होती है तो उस चीकू से अंकुर निकलने लगता है और धीरे धीरे एक छोटा सा पौधा बन जाता है। लेकिन कड़ी धूप पड़ने से पौधा सूखने लगता है। तभी वहां एक आदिवासी आदमी आता है और उस पौधे में रोज पानी डालने लगता है। समय के साथ पौधा बड़ा होने लगता है और उसमें चीकू लगने लगते हैं। आदिवासी आदमी पेड़ के नीचे आराम करते हुए चीकू खाने लगता है। तभी वही आर्मी का बच्चा फिर से वहां आता है और पेड़ के सारे चीकू तोड़कर अपने साथ ले जाता है। ये देखकर आदिवासी आदमी रोने लगता है। और आपने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।